जी है रबड़ बैंड, और मुझे पता है आपने एक ना एक बार तो अपने दोस्तों को इससे मारा ही होगा, लेकिन इसी रबड़ बैंड से आप एकदम सुपर हीरो जैसी फीलिंग ले सकते हो। इससे आपको एकदम सस्ते पिस्तौल जैसी फीलिंग आएगी। बस इसी तरह से करते चलिए जैसा इस वीडियो में है। और हाँ, अगर अच्छी ट्रिक लगे तो सब्सक्राइब भी कर देना।